प्रभातखबर.com विश्वास वही रफ्तार नई। नमस्कार, आप देख रहे प्रभात खबर और मैं हूं आपके साथ ऋतु सुमन। होली हिंदुओं का त्यौहार है और भारत में प्रमुखता से मनाया जाता है, पर होली भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी खेली जाती है। आप सोच रहे होंगे विदेश में भी होली? जी हाँ, होली की खुमारी का रंग भारत में चढ़ता ही है, विदेशों में भी इसकी मस्ती छाई रहती है। कुछ देश तो ऐसे हैं जहाँ होली तो नहीं लेकिन इससे मिलते जुलते त्यौहार जरूर मनाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसे ही देशों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं भारत के पड़ोसी देश नेपाल की, जो होली मनाने के मामले में कहीं पीछे नहीं है। नेपाल में होली में एक दूसरे पर लोला फेंकने का रिवाज है। रंगों से भरे पानी के गुब्बारे को यहाँ लोला कहा जाता है। लोगों को रंग में डुबोने के लिए पानी के बड़े बड़े टब रखे जाते हैं। श्रीलंका में तो होली का त्यौहार बिल्कुल अपने देश की तरह ही मनाया जाता है। वहाँ भारत की ही तरह रंग गुलाल और पिचकारियाँ सजती हैं और लोग एक दूसरे को गुलाल लगाते हैं। अफ्रीका महाद्वीप के कुछ देशों में ओमेना बोंगा का उत्सव मनाया जाता है। इसमें हमारे देश में होली में जैसे होलिका दहन किया जाता है, ठीक उसी प्रकार ओमेना बोंगा में एक जंगली देवता को जलाया जाता है। इस देवता को प्रिन बोंगा कहते हैं। इसे जलाकर लोग नाचते गाते हैं और नई फसल के स्वागत में खुशियां मनाते हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ होली की तरह ही एक रोमांचकारी त्यौहार मनाया जाता है। भारत में जैसे होली पर हर तरफ रंग ही रंग दिखाई देते हैं, वैसे ही यहाँ हर ओर तरबूज ही तरबूज दिखते हैं। इस त्यौहार पर ऐसा लगता है जैसे तरबूजों की नदी बहने लगती है। स्पेन में टमाटरों की होली, जी हाँ, स्पेन में टमाटरों की होली वर्ल्ड फेमस है। ला टोमाटीना नाम से मनाए जाने वाले इस त्यौहार का कोई धार्मिक महत्व तो नहीं है और ना ही इसका कोई प्राचीन इतिहास है, फिर भी ये दुनिया का सबसे बड़ा टमाटर उत्सव यही होता है। दूर दूर से लोग इस टमाटर उत्सव में भाग लेने पहुंचते हैं। लोग एक दूसरे पर टमाटर फेंकते हैं। इसके अलावा स्पेन के वैलेंसिया शहर में हर साल मार्च के महीने को आग की रात के नाम से मनाया जाता है, जिसमें आतिशबाजी की जाती है, साथ ही सांड युद्ध भी होता है। होली से जुड़ी इसी तरह की खास जानकारियों के लिए बने रहिए प्रभात खबर के साथ। प्रभातखबर.com विश्वास वही रफ्तार नई।